हेलो फ्रेंड्स, इप्सन का प्रोजेक्टर है EB520। इसमें प्रॉब्लम आ रहा है लैंप एंड टेम्परर, जो कि मदरबोर्ड का प्रॉब्लम है और ये सॉल्व नहीं हो रहा है। इसका मेन आईसी जो रहता है वो ख़राब हो गया है। तो आज मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि इसमें मदरबोर्ड रिप्लेस कैसे करते हैं। मदरबोर्ड रिप्लेस किया जाएगा इसमें। आप जब भी मदरबोर्ड को खोलें तो सावधानी से खोलें, क्योंकि इसका LCD जो होता है बहुत नाजुक होता है, टूट जाता है। इसका LCD पैनल भी बहुत महंगा होता है। ऐसा ना हो कि मदरबोर्ड चेंज करने के चक्कर में आप LCD भी डैमेज कर दें। बहुत केयरफुली करें ये काम। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मदरबोर्ड मैंने निकाल लिया है। ये हमारा न्यू मदरबोर्ड है। अब मैं इसको इसमें लगाऊंगा। आप जब भी मदरबोर्ड लगाते हो तो मदरबोर्ड लगाने के टाइम पे भी ध्यान देना है आपको, खासकर LCD का, कि उसका केबल डैमेज ना होने पाए। ध्यान रखिए LCD बराबर कनेक्ट करें। अगर आप ये LCD बराबर कनेक्ट नहीं करते हैं तो आपको
डिस्प्ले में लाइन आ जाएगा। और हमको ये सारे कनेक्शन लगाना है, एक भी कनेक्शन छोड़ना नहीं। अगर आप एक भी कनेक्शन नहीं लगाएंगे गलती से तो फिर ये प्रोजेक्टर चालू नहीं होगा, लैंप या टेम्परर कुछ ना कुछ तो एरर मार के बंद पड़ जाएगा फिर से। तो इस बात का भी हमें ख़ास ध्यान रखना है। तो जैसा कि मैं अब सब कनेक्शन कर लिया इसमें, अब लैंप लगा के इसको चालू करूँगा और आप लोग को दिखाऊंगा चालू करके। एप्सन में ये बहुत प्रॉब्लम आता है मदरबोर्ड का। एप्सन में ये प्रॉब्लम बहुत आता है, लैंप एरर मारेगा और जिसका मदरबोर्ड ही प्रॉब्लम रहता है। अगर आपका लैंप ब्लास्टर वगैरह सही है तो, और ये प्रॉब्लम सॉल्व भी नहीं होता है क्योंकि इसका मेन आईसी ख़राब हो जाता है, तो ये सॉल्व नहीं होता है। इसको हम रिबॉलिंग करके भी बना सकते हैं हालांकि, लेकिन इसका आईसी मिलता नहीं हमें। तो सबसे बेटर है कि आप इसका मदरबोर्ड ही रिप्लेस कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉच माय यूट्यूब चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल फॉर मोर अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।